So we have finished probability chapter yesterday. Last chapter of our syllabus is triangles. That is for term one that we are going to start today. So quite different from that we have done earlier in standard nine. This chapter is quite different from that. In chapter in class nine, we have discussed about the word congruency related to triangles, right? So now we will see some different concept related to triangle. I will tell you right now. So ये बिल्कुल all together different होगा जो आपने nine में किया. एक चीज और मैं बता दूँ आपको that you people are just thinking कि 40 MCQs होंगे, ज़्यादा पढ़ने होंगे की कोई ज़रूरत नहीं है. बस चार part होंगे कोई एक. So this is not going to be as easy as it seems to be because the whole pattern thing change. ये नहीं कि 40 marks में MCQ करके CBSE आपको number बांट रही है. Okay, so there are many things, and I will tell you when we start with the revision. Better to attend your classes regularly, right? Okay, so we are going to start with chapter number 6, that is triangles. Chaliye. First of all, let us start this word congruency that we did in standard 9. We done that two circles are congruent if they have equal radius. ठीक है? Two squares are congruent if they have equal sides. Two rectangles, if their length and breadth are same. Two angles, if their measurement is same. Equal measure. So, कुछ criteria, बिना congruency का criteria किए हमने circles, square, rectangle और दो angles को congruent बोल दिया. सबसे पहले तो what is the meaning of this word congruent? That is very essential. Congruent figures are those figures which have same shape and same size. Agar main chahun ki one hand should be congruent to other hand, then I have to put this hand of mine on the another hand of mine. Iska matlab ye nahi hai ki main ek apna haath aur ek chote se bacche ka haath rakhun ek haath apne haath ke upar, so they will not seem to be congruent. Wo congruent nahi honge. So first of all, you should know the definition of congruent figure that you have done in standard 9. What are the congruent figures? Figures having same shape and same size. Same shape and same size. जिन figures की size और size and shape same होती है उनको हम बोलते हैं congruent figures. For example, two biscuits of a same packet. They are congruent. ऐसा कभी बिस्किट का पैकेट हुआ जिसमें अगर टूटे फूटे बिस्किट हो तो हम लेते ही नहीं है. हम कहते हैं सारे बिस्किट टूटे पड़े पैकेट में हम नहीं लेंगे, राइट? सो बिस्किट्स विच आर पुट इन अ पैकेट, दे आर इक्वल इन साइज, सेम इन साइज एंड देयर शेप शुड बी सेम. इसका मतलब ये नहीं है कि एक बिस्किट उसने स्क्वेयर बनाया तो दूसरा बिस्किट उसने सर्कल बना के पैकेट में डाल दिया. नहीं, इफ द बिस्किट्स आर इन द स्क्वेयर शेप देन ऑल शुड बी इन द स्क्वेयर शेप, सेम शेप. And all should be of the same size. That means if the side of one biscuit is 2 cm, then sab ki 2 hogi. So when these two conditions they are satisfied, that same shape and same size, then we say that the two figures are congruent figures. हमने congruency इनके लिए तो हमने congruency के कुछ criteria set कर लिए कि दो circles congruent होंगे अगर उनकी radius equal होगी, दो squares congruent होंगे अगर उनकी sides equal होगी. दो रेक्टेंगल कॉन्ग्रेंट होंगे अगर उनकी लेंथ ब्रेथ सेम होगी, दो एंगल्स कॉन्ग्रेंट होंगे अगर उनका मेजर सेम होगा. बट इन केस ऑफ ट्राइंगल्स दीज काइंड ऑफ सिंगल स्टेटमेंट दे डिडंट वर्क. वी डिड सो मेनी क्राइटेरियाज ऑफ द कॉन्ग्रेंसी ऑफ ट्राइंगल, राइट? ट्राइंगल के केस में कोई एक स्टेटमेंट वर्क नहीं करी, हमने बहुत सारे ऐसे क्राइटेरियाज करे जिनकी हेल्प से वी सी दैट हाउ द ट्राइंगल्स गॉट कॉन्ग्रेंट, राइट? नाउ the word which we are going to associate with triangles in this chapter
दैट इज सिमिलैरिटी। कॉन्ग्रेंसी के बाद ट्राइंगल्स के साथ रिलेटेड जो हम वर्ड करेंगे दैट इज सिमिलैरिटी। अगर हम आम भाषा में सिमिलैरिटी की बात करें तो हम कहते हैं कि अगर कुछ एक करेक्टरिस्टिक किसी चीज की मिलती हो तो हम कहते हैं दिस इज सिमिलर टू, जैसे इसके इस चीज का सबसे ज्यादा हम कब यूज करते हैं, जब हम कोई ड्रेस या अपना कोई सूट बाय करते हैं हम कहते हैं कि ऐसा सिमिलर सा मेरे पास है, हम ऐसा नहीं होंगे, हम कहते हैं ना, तब हमें सिमिलरिटी की डेफिनेशन बहुत अच्छे से पता चलती है कि ऐसी सिमिलर शर्ट ऑलरेडी आई हैव, आई डोंट वांट टू बाय इट समथिंग डिफरेंट, राइट? सो दैट इज तो द मीनिंग ऑफ सिमिलैरिटी इन यू कैन से लेमैन्स लैंग्वेज। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सिमिलैरिटी एज फार एज द फिगर्स आर कंसर्न्ड, लेट मी टेल यू, टू फिगर्स आर सेड टू बी सिमिलर, टू फिगर्स आर सेड टू बी सिमिलर इफ दे आर ऑफ सेम शेप एंड साइज, सेम शेप बट साइज नॉट नेसेसरली साइज नॉट नेसेसरली इट शुड बी सिमिलर, साइज जो है बट डिफरेंट साइज लिख लो आप, डिफरेंट साइज, साइज शेप हो जो उसका साइज है, शेप जो है वो सेम हो, दे शुड हैव सेम शेप बट साइज उनका डिफर भी कर सकता है। अब देखो कैसे कॉन्ग्रेंसी और सिमिलरिटी एक दूसरे को, एक दूसरे को मतलब डिफरेंशिएट कर रही है, दोनों में कितना डिफरेंस है। कॉन्ग्रेंसी में चीजें एक दूसरे को ओवरलैप करनी बहुत जरूरी होती है और वो इसीलिए ओवरलैप करती हैं क्योंकि उनका साइज सेम होता है। When you see one triangle is congruent to another triangle, you overlap, you can overlap them. In case of congruency, you can see the coin of 1 rupee, you can take coin of 1 and you can overlap them on one another if they are of the same shape. In case of congruency, figures are of the same shape, that's why they overlap each other. But in case of similarity, it is not necessarily that their size should be the same. अब यहां से बहुत सारी चीजें निकल के सामने आ रही हैं दैट वी विल डिस्कस वन बाय वन। पहली बात, व्हेनेवर वी वांट टू चेक द सिमिलरिटी ऑफ द टू फिगर्स दे शुड बी ऑफ सेम शेप, दैट मींस यू कैन चेक द सिमिलरिटी ऑफ स्क्वायर विद द स्क्वायर ओनली, यू कांट चेक द सिमिलरिटी ऑफ स्क्वायर विद द ट्राइंगल विद सर्कल, ठीक है? हाँ जी, प्रॉपर्टी सिमिलर होती है। अच्छा, सारी प्रॉपर्टीज, स्क्वायर का एक हर एंगल 90 होता है, रोम्बस का होता है नहीं ना? सो व्हेन यू आर चेकिंग द सिमिलरिटी ऑफ द फिगर्स यू कैन चेक द सिमिलरिटी ऑफ ए स्क्वायर विद स्क्वायर, यू कांट चेक द सिमिलरिटी ऑफ ए स्क्वायर विद ट्राइंगल, दैट मीन्स द सेम शुड बी द शेप शुड बी द सेम। जब फिगर्स की आपने सिमिलरिटी चेक करनी है तो उनकी शेप जो है वो सेम होनी चाहिए। कॉन्ग्रेंसी में भी तो यही रूल होता था, आप ट्रायंगल को ट्रायंगल के साथ कॉन्ग्रेंट कर सकते हो, क्या आप ट्रायंगल को सर्कल के साथ कॉन्ग्रेंट कर सकते हो? नहीं ना, ये रूल दोनों का सेम है कि जो फिगर है वो सेम शेप की होनी चाहिए। सेकंड, साइज मे और मे नॉट बी द सेम, साइज may or may not be the same, isko dhyan se dekho, we all did this one time or the another time in our life, actually in the earlier days it was like this ki hamare paas apni photographs ke negatives hote the, negative aate the na photographs ke jisme jo bande the unka imprint nazar aata tha, shakle hum kehte the bhooto jaise lag rahe hain negative mein, hai na? Us negative se people used to develop the photographs from the negative, negative is very small in size और लोग कहते थे कि हमें इस नेगेटिव से इतनी साइज की फोटो बना दो, ठीक है? अगर और बड़ी चाहिए
तो और बड़ी आपके पास बन सकती है. सो फ्रॉम अ स्मॉल नेगेटिव यू कैन हैव द पिक्चर ऑफ द बिगर साइज. तो अब जब रूल क्या लगा, देखो यहाँ पे सिमिलरिटी का रूल लगा, जब उस नेगेटिव से एक डिफरेंट साइज की फोटोग्राफ बनी, तो क्योंकि आपके फोटोग्राफ के नेगेटिव पे सारे एंगल्स 90 थे, तो जो फोटो आपने डेवलप करी है उसके भी सारे एंगल क्या हुए 90. इसी तरह से जो उससे बड़ी होगी उसके भी सारे एंगल्स क्या होंगे 90. ठीक है, अब साइड्स की बात करें. अगर ये साइड 2 है और आपने और इस बड़ी वाली फोटोग्राफ की एक साइड 2 है, तो ये जो साइड है वो भी सेम 2 होगी. एंड इवन आई शुड मार्क इट लाइक दिस, ये भी सेम होगी. बट व्हाट आई मीन टू से कि जो साइड्स हैं वो सेम नंबर के साथ इंक्रीज हुई. इफ इट इज 2 इट बिकम्स 4 इट बिकम्स 4 इट बिकम्स 4 फ्रॉम ऑल द यू कैन से साइड्स. So that's why we are saying that size may or may not be same. जब हमारे पास दो ये दो सिमिलर हो गए, आपका छोटा नेगेटिव आपकी बड़ी पिक्चर के सिमिलर है, क्या उनका साइज सेम होता है? नहीं ना. तो वी कैन से दैट इन केस ऑफ सिमिलरिटी साइज ऑफ द फिगर डजंट मैटर बट देयर शेप शुड बी द सेम. ये बहुत दो इंपॉर्टेंट चीजें सिमिलरिटी से कंसर्न है. कभी कभी जो साइज है वो सेम हो भी सकता है, जरूरी नहीं है कि हर बार सेम ना ही हो भी सकता है, बट अगर ना भी हो तो चलेगा. ठीक है, सो टू थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन वी आर कंसीडरिंग द सिमिलरिटी कॉन्सेप्ट, दैट द फिगर शुड बी ऑफ द सेम शेप एंड मोर ओवर देयर साइज शुड बी द मे और मे नॉट बी द सेम. ठीक है, साइज मे और मे नॉट, जबकि कॉन्ग्रेंसी में क्या होता है, फिगर शुड बी द सेम एंड साइज इज ऑल्सो सेम, नेसेसरली सेम. कॉन्ग्रेंसी में सेम साइज होना जरूरी है, जबकि सिमिलरिटी में सेम साइज ना भी हो तब भी चलेगा. चलिए नेक्स्ट. चलिए यहां से इस पूरी चीज को कंसिडर डिस्कस करने के बाद हमारे पास एक चीज निकल के सामने आती है कि व्हेन वी आर डिस्कसिंग द कॉन्ग्रेंसी एंड सिमिलरिटी, वन थिंग शुड बी क्लियर दैट congruent figures, these are the result that I'm telling you, question ban ke aa sakte hain. Congruent figures are always similar. Kyunki similarity ke liye do condition, shape should be the same, congruent bhi hamesha hoti hai, size ka koi farak nahi padta, size same ho gaya tab bhi similar, nahi hua tab bhi similar. To congruency mein kyunki dono cheeze hoti hain, to iska matlab congruent figures are always similar. And second, similar figures may or may not be congruent. Similar figures may or may not be congruent. जैसे कि मान लो मैं एक equilateral triangle लेती हूँ ABC with each angle 60 degree. Another equilateral triangle I am taking PQR, same side, same angle. They are congruent as well as similar. ये congruent भी हैं और similar भी, right? So जो congruent figures हैं उनका similar हमेशा होना जरूरी है, but जो similar हैं वो हमेशा congruent हो ये जरूरी नहीं. जैसे मैंने अभी negative वाला example दिया, जो negative वाला example था उसमें negative and photographs they were similar but they were not congruent. Congruent होते तो उनका साइज भी सेम होता. ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट रिजल्ट इज आर. तो जो आपके सिलेबस में सिमिलरिटी का कॉन्सेप्ट है वो सिर्फ और सिर्फ एक टाइप के पॉलीगन पे बेस्ड है, एंड दैट इज ट्रायंगल. वी विल डील द क्वेश्चंस ऑफ सिमिलरिटी दैट विल बी रिलेटेड टू पॉलीगन ट्रायंगल. ठीक है, चलिए जस्ट लुक एट योर बुक्स एट पेज नंबर 119 पेज एट द बॉटम, पेज 119 के बॉटम पे एक स्टेटमेंट उसने एक रिजल्ट के फॉर्म में लिखा हुआ है. लेट अस रीड इट आउट. टू पॉलीगन्स ऑफ द सेम नंबर ऑफ साइड्स आर सिमिलर. ही इज टॉकिंग अबाउट पॉलीगन. व्हाट इज पॉलीगन?
Raghav, what is polygon? Shape formed by lines, line segments. ठीक है. Closed figure made up of line segment is known as polygon. When we are talking about polygon, देखो तो polygon कुछ भी हो सकता है. Polygon can be triangle, three side figure. Polygon can be square. Polygon can be pentagon. Polygon can be hexagon, septagon, nonagon, decagon, octagon, anything. So first of all, we are discussing about the similarity criteria for a polygon. कि किसी पॉलीगन का सिमिलरिटी क्राइटेरिया क्या होता है. अब देखो, आपने कॉन्ग्रेंसी की डेफिनेशन करी नाइन्थ में. टीचर्स ने आपको बताया कि एक ट्रायंगल जब दूसरे ट्रायंगल को पूरी तरह से ओवरलैप कर लेता है तो वो कॉन्ग्रेंट होते हैं. अगर इसी क्राइटेरिया से सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते तो क्या हम क्राइटेरिया ऑफ कॉन्ग्रेंसी करते? हम क्या करते, हमारे क्वेश्चन में दो क्वेश्चन पेपर में दो ट्रायंगल आए हैं, हम उनको कटिंग करते, सीजर के साथ चिपका देते दोनों को एक दूसरे के ऊपर, एंसर शीट पे लगा देते, कह देते कॉन्ग्रेंट है ना, और कह देते कि ये कॉन्ग्रेंट है. नहीं, वी डिड द डेफिनेशन बट द क्वेश्चंस दे वर बेस्ड ऑन सर्टेन क्राइटेरिया. सिमिलरली सिमिलैरिटी के केस में वी डिड द डेफिनेशन, हमने डेफिनेशन कर ली कि उनकी शेप सेम होनी चाहिए, साइज में और मे नॉट बी, बट देयर आर सर्टेन क्राइटेरियाज ऑफ सिमिलैरिटी विद द हेल्प ऑफ विच वी विल डील विद क्वेश्चंस. सो फर्स्ट क्राइटेरिया वी आर गोइंग टू स्टार्ट, that when we say that the two polygons, they are similar. Look at your books. Two polygons are said to be similar. Pehla, if their corresponding angles are equal. Sirf definition se question ho jaye, Dilpreet ji, possible nahi hai. Kuch to hume criterias karne padenge. Theek hai? Second. If their corresponding angles are equal and if their corresponding sides are in same ratio. Corresponding angles should be equal and corresponding sides should have same ratio. फिर से दोबारा मैं आपको वो negative वाला example देना चाहूंगी कि जब हम एक नेगेटिव से फोटोग्राफ डेवलप करवाते हैं, अगर हमारी फोटोग्राफ स्क्वायर शेप की है तो नेगेटिव स्क्वायर शेप का है तो फोटोग्राफ भी स्क्वायर शेप की ही डेवलप होके आएगी. ईच एंगल 90 डिग्री, ईच साइड मान लो 2, डेवलप होने के बाद हर एक साइड 4 हो गई, एंगल 90 रहा. फोटो पता नहीं किसकी है, हम एक बंदा बना देते हैं नीचे. ठीक है, सो जब हम पहली पिक्चर की बात करते हैं, एंगल इज 90 डिग्री, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, दिस कॉरेस्पॉन्डिंग वर्ड मैटर्स अ लॉट हियर, प्लीज माइंड इट. इफ आई से दैट एबीसीडी पिक्चर पीक्यूआरएस पिक्चर बन गई है तो ए एंगल शुड कॉरेस्पॉन्ड टू एंगल पी 90, बी 90, क्यू 90, बी 90, क्यू 90. सिमिलरली सी एंड आर, डी एंड एस, their corresponding angles, they remains the same. अब हम कह रहे हैं कि sides की ratio, their corresponding sides should be in the same ratio. If I take the ratio of the side AB and PQ, AB over PQ, BC over QR, ratio लूँ मैं, CD over RS and AD over PS, सबकी ratio, but it will be 2/4 and this is 1/2. That means ratio is also remaining the same. So two figures, two polygons, they are said to be similar if their corresponding angles are equal and their corresponding sides are in the same ratio. Very important result. धीरे धीरे हम इस क्राइटेरिया को और स्क्वीज कर देंगे, छोटा कर देंगे इसको, बट द फर्स्ट एक्सरसाइज इट इज बेस्ड ऑन दिस क्राइटेरिया. नाउ पॉलीगन, पॉलीगन में सभी आ जाएंगे. अगर आप ट्रायंगल के लिए सिमिलरिटी चेक कर रहे हो, यू कैन अप्लाई दिस. You are checking the similarity for square, quadrilateral, you can apply this. For pentagon, you can apply this. Hexagon, every polygon, for every kind of polygon, you can apply this criteria to check whether they are similar or not. चलिए,
with having these definitions in mind, let us start with exercise 6.1. Exercise 6.1. Yes. अब यहाँ पे फिलिंग दी ब्लैंक्स तो हैं, फटाफट से आप फिल भी कर दोगे पीछे से देख के आंसर लिस्ट। कुछ लोगों के बुक में पहले से फिल होते हैं, है ना, कोई बात नहीं। तो बट एक्सप्लेन आप मेरे को करके दिखाओगे। चलो लेट अस स्टार्ट। यस श्योर। हाँ जी, who was there who said willingly that I will explain? हाँ जी, प्रप्रीत कौर वीरदीप। बिल्कुल ठीक, सारे सर्कल्स की शेप सिमिलर होती है, बट ये जरूरी नहीं है कि उनका रेडियस भी सेम हो। तो सिमिलर तो हो गए, बट कॉन्ग्रेंट होने के लिए रेडियस सेम होना चाहिए था। तो ये जरूरी तो नहीं है कि सबका रेडियस सेम हो। तो ऑल सर्कल्स आर ओनली सिमिलर बट नॉट कॉन्ग्रेंट। सिमिलर। सेकंड, कार्तिक बी रेडी, यू विल एक्सप्लेन द सेकंड वन। कार्तिक हाँ जी, एस सी ऑल स्क्वेयर्स आर सिमिलर। कार्तिक कैन यू एक्सप्लेन व्हाई नो सर सारे स्क्वेयर्स की जितने भी, एक मिनट, अगर साइड्स भी सेम है, सबकी एंगल्स भी सेम है, फिर तो वो कॉन्ग्रेंट हो गए। केशव रिकी प्लीज। उनकी शेप सेम होती है, दे आर हैविंग द सेम शेप, दे कैन हैव एंगल भी सेम हुआ दोनों का। हाँ साइड्स अलग हो सकती हैं, बट साइड जो है उनकी रेशो सेम आएगी। देखो कैसे, अगर इस स्क्वायर की साइड 2 है, इसकी 4 है, तो रेशो सेम आएगी, ठीक है। हाँ, सो वी आर हैविंग ऑल स्क्वायर्स आर सिमिलर। बैठ जाइए। Next, all dash triangles are similar. All equilateral triangles are similar. Reason being, they are having the same sides and same angles. Same sides, the sides are proportional. I should say, sides have the same ratio and angles are equal. क्योंकि अगर एक की side 3 है, दूसरे की 2 है, तो ए बी ओवर पी क्यू, बी सी ओवर क्यू आर एंड सी डी ओवर आर पी इक्वल टू 2/4 इक्वल टू 1/2, रेशियो सेम आएगी। प्रॉपर्ली समझ आई ये बात जो मैंने कही? नहीं आई ना, ऐसे ऐसे सीरी ला दिया। ये देखो, अगर एक स्क्वायर की साइड, इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड 2 है, एक की 4 है, तो दिस साइड ओवर दिस साइड 1/2, दिस साइड ओवर दिस साइड 1/2, this side over this side is also 1/2. Ratio of the sides remains the same. And moreover, equilateral triangle angle being 60 degrees. So all equilateral triangles, they satisfy the criteria of similarity. That's why they are similar. Next, fourth, two polygons of the same number of sides are similar if their corresponding angles are equal and their corresponding sides are proportional. Proportional means having the same ratio. हमने किया था ना sixth में, two ratios form similar proportion when they becomes equal. Ratios proportion में कब convert हो जाती हैं? जब वो equal हो जाएं. So that's why we say that the sides are proportional. यानी कि sides की ratio क्या है? Same है. Angles are तो equal है ही है. चलो. Question number second. सिमिलर फिगर्स का एग्जाम्पल दो, सर्कल्स एंड इक्विलेटरल ट्राइंगल स्क्वायर, दे ऑल आर सिमिलर फिगर्स। नॉन सिमिलर, हाँ आप एक मिनट, जब नॉन सिमिलर की बात कर रहे हो तो एक फिगर कोई और कैटेगरी की ले लो, एक दूसरी ले लो। आप ले लो सर्कल विद स्क्वायर, ट्राइंगल विद रोम्बस,
हाँ, रोम्बस एंड पैरलोग्राम मतलब वन फिगर इज ऑफ डिफरेंट कैटेगरी, अनदर इज ऑफ डिफरेंट कैटेगरी, दे आर नॉट सिमिलर. ठीक है, सो दिस इज ओरल एक्सरसाइज. क्वेश्चन नंबर थर्ड. स्टेट वेदर द फॉलोइंग क्वाड्रिलेटरल्स आर सिमिलर और नॉट. बिल्कुल सीधी सी बात है, एक रोम्बस शेप में है, दूसरा स्क्वायर शेप में है, जब एंगल्स ही इक्वल नहीं है तो सिमिलरिटी की बात ही पैदा होती है. बेटे एंगल्स कैसे इक्वल है, एक एक टिल्टेड है, एंगल्स इक्वल नहीं है, साइड्स आर प्रोपोर्शनल, साइड्स प्रोपोर्शनल. हाँ हाँ, एंगल्स की वजह से ये नॉन सिमिलर होगा. हाँ, ये जो मर्जी हो, 90 के इक्वल तो नहीं है. चलिए, सो दिस इज ऑल अबाउट विद द डेफिनेशन पार्ट एंड द ग्रूमिंग क्वेश्चंस बेस्ड ऑन डेफिनेशंस. नेक्स्ट, लुक एट योर बुक्स एट पेज नंबर 123. अभी हमने पॉलीगन का क्राइटेरिया ऑफ सिमिलरिटी किया. वी ऑल नो ट्राइंगल इज अ पॉलीगन, ट्राइंगल भी तो पॉलीगन है ना. सो जो क्राइटेरिया ऑफ सिमिलरिटी पॉलीगन्स के लिए होल्ड किया, वही क्राइटेरिया ऑफ सिमिलरिटी ट्राइंगल्स के लिए भी होल्ड करेगा. सो यू कैन सी एट पेज नंबर 123 एट द टॉप इट इज रिटन, टू ट्राइंगल्स आर सिमिलर इफ देयर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल एंड इफ देयर कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स आर इन द सेम रेशियो. देखो दोनों बात एक है, सेम रेशियो, साइड्स आर इन द सेम रेशियो, इन द सेम रेशियो, और या आप कह सकते हो प्रोपोर्शन. याद है सिक्स्थ में हम कहते थे टू रेशियोज दे आर फॉर्मिंग प्रोपोर्शंस ओनली व्हेन दे आर इक्वल. दो रेशियोज जब इक्वल हो जाती हैं तो वो प्रोपोर्शन बन जाती हैं. तो चाहे कह दो साइड्स आर इन द सेम रेशियो और कह दो साइड्स आर इन प्रोपोर्शन वन ऑफ द सेम थिंग. तो इसका मतलब ट्राइंगल्स में भी हम सेम क्राइटेरिया ऑफ सिमिलैरिटी, पहला क्राइटेरिया भी और आएंगे हम लगाएंगे, जैसे कॉन्ग्रेंसी के आए थे ना 5-6, एस ए एस, ए एस, आर एच एस, ए एस ए, एस ए एस, ये सारे वैसे ही आपके सिमिलैरिटी के भी आने वाले हैं. चलिए चलिए नेक्स्ट देखिए जरा. यहाँ पे उसने एक, जैसे प्लीज बेटे लुक एट योर बुक्स, अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट आई एम गोइंग टू टेल यू. इसके नीचे उसने एक बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट दिया, कहता इफ कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स ऑफ टू ट्रायंगल्स आर इक्वल देन दे आर नोन एज इक्वी एंगुलर ट्रायंगल. जब दो ट्रायंगल्स के एंगल्स इक्वल हो जाते हैं कॉरेस्पॉन्डिंग, हम उनको इक्वी एंगुलर बोल देते हैं. इक्वी एंगुलर मीन्स उनके एंगल्स इक्वल हैं. Equiangular triangles having the same angles. A famous Greek mathematician Thales gave an important truth relating to two equiangular triangles, which is as follows. Thales कहता है, क्या कहता है Thales, जरा देखें. Thales कहता है that the ratio of any two corresponding sides of two equilateral equiangular triangles is always the same. Very important thing Thales have tell us. जो कि हमारे क्राइटेरिया ऑफ सिमिलरिटी को स्क्वीज कर देगी. थेल्स कहता है कि अगर दो ट्राइंगल्स में एंगल सेम हो जाएं, तो उनकी साइड्स का प्रोपोर्शनल होना 100% तय है. ठीक है, इफ देखो दोबारा कितनी इंपॉर्टेंट बात, द रेशियो ऑफ टू कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स ऑफ इक्वी एंगुलर ट्राइंगल इज ऑलवेज ऑलवेज सेम. तो आपका देखना अभी आगे पेजेस पे आप नोट करोगे, मैं आपको दिखा देती हूँ वहां पे, आपको थोड़ा यकीन हो जाएगा मेरे पे. जस्ट मिनट वेट. जरा देखना पेज नंबर 131 पे, हम जरा थेल की बात को अपनी क्राइटेरिया के साथ करें. थेल्स कहता कि अगर ट्राइंगल्स इक्वी एंगुलर हैं तो उनकी साइड्स का रेशियो सेम होगा. थ्योरम 6.3 कहता है कि इफ टू ट्राइंगल्स कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल देन कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स आर इन द सेम रेशियो.
जो थ्योरम 6.3 है वो थियर्स ने हमें पहले ही बता दिया, और धीरे धीरे जो सिमिलरिटी का क्राइटेरिया है वो स्क्वीज हो गया कि अगर एंगल्स इक्वल हैं तो साइड्स गई साइड पे, सफिशिएंट। आप एंगल्स की इक्वालिटी देख लो और आपके पॉलीगन्स ट्राइंगल क्या बन गए, सिमिलर। और स्क्वीज हो जाएगा, अगर किसी ट्राइंगल के दो एंगल सिमिलर हैं तो तीसरा तो सिमिलर होगा ही होगा। तो हम धीरे धीरे तीनों एंगल्स, तीनों साइड से तीनों एंगल्स पे शिफ्ट कर जाएंगे और तीनों एंगल से दो एंगल्स रह जाएंगे, विच विल गिव यू द क्राइटेरिया ऑफ सिमिलरिटी। बात की बात एक्सप्लेन करूंगी, मैंने सिर्फ थियर्स की बात को आपके सामने प्रूव किया कि वो क्या कहना चाहता है, चलिए एनी हाउ। बट उस बात से पहले भी थियर्स ने एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात हमें बताई, लुक एट योर बुक एट पेज नंबर 124, कुछ भी आ सकता है, कुछ भी हो सकता है। एक अनुपम खैर का बहुत अच्छा शो आता होता था, पता नहीं आजकल मुझे आता है कि नहीं, ये हो सकता है तो कुछ भी हो सकता है लाइफ में। जब भी हमारे साथ कोई कुछ बुरा होता है ना, हमें लगता है कि लाइफ इज जस्ट रूइंड है ना, वी आर डिसअपॉइंटेड, बट हमें उस टाइम पे ये भूल जाता है कि अगर ये हो सकता है तो कुछ और भी हो सकता है, कुछ अच्छा, राइट। चलिए, सो होप वी शुड बी होपफुल एवरी टाइम। अच्छा, थियर्स ने ये जो हमें इम्पोर्टेंट बात बताई कि अगर दो ट्राइंगल्स इक्वी एंगुलर हैं तो उनकी साइड्स का प्रोपोर्शन सेम होगा, इसी बात को यूज करते हुए उसने एक थ्योरम प्रूव किया, देखो नीचे, जिसको कहते हैं बेसिक बीपीटी, better known as and more better known as Thales theorem. अगर थेल ने बनाया है तो किसी और को थोड़ा नाम देगा उस theorem का, अपना ही नाम रखेगा ना, Thales theorem. So Thales theorem is known after his name, Thales theorem, BPT, basic proportionality theorem. What is this theorem? Let us see. Look at page number 124. Theorem 6.1. अब इस थ्योरम को करवाने से पहले मुझे आपको एक रिजल्ट बताना है जो कि नाइन्थ में होता था और नाइन्थ में वो चैप्टर डिलीट हो गया, तो आपको वो रिजल्ट आता नहीं होगा, पहले मैं वो रिजल्ट आपको बताना चाहूंगा। देखो क्या वो रिजल्ट है, देखो जरा, हमारे पास, मैंने एक फिगर आपके सामने कंस्ट्रक्ट की जिसमें कि मैंने एडी और बीसी को पैरेलल लिया, एडी एंड बीसी दे आर पैरेलल टू ईच अदर। अगर हमारे पास किसी ट्राइंगल में दो पैरेलल साइड्स हो, किसी ट्राइंगल में क्या वैसे ही दो पैरेलल साइड्स हो, और उन दो पैरेलल साइड्स के बीच में मैं दो ट्राइंगल्स कंस्ट्रक्ट करूं, वन इज ट्राइंगल एबीसी, अनदर इज ट्राइंगल DBC. Having this condition in mind that these two triangles should have the same base. क्या दोनों का base same है? क्या है base? BC. They are having the same base. First condition is same base. And second condition is they should lie between same parallel lines. दो conditions satisfied होनी चाहिए. ट्राइंगल शुड लाई ऑन द सेम बेस एंड द लाइन्स, देखो इन ट्राइंगल्स का जो रीजन है अगर ध्यान से देखें तो इन दो लाइन्स के बीच बीच में ही है, इन दोनों लाइन्स के बाहर तो नहीं जा रहे, ये इतना ही एरिया इन्होंने कवर किया हुआ है, तो द लाइन्स बिटवीन विच दीज टू ट्राइंगल्स लाई दे शुड बी पैरेलल। अगर ये दो कंडीशन कोई दो ट्राइंगल सेटिस्फाई करते हैं, देन चैप्टर नंबर नाइन्थ क्लास, चैप्टर नंबर नाइन्थ क्लास नाइन्थ इट वॉज देयर, then the area of these two triangles will be the same. ठीक है, तो we'll use it in basic proportionality theorem. Tomorrow we'll prove it. This chapter is going to be very interesting if you are taking it with curiosity. और अगर आप इसको burden लोगे तो इससे मुश्किल कुछ भी नहीं है, ठीक है? So it's up to you that how you are taking the things. Accordingly they will work for you. So till then take care.